નમસ્કાર ધોરણ સાતના વહેલા વિદ્યાર્થી મિત્રો આજે આપણે આ વિડીયો લેક્ચરની અંદર તમારું સત્ર બીજાનું જે હિન્દી વિષયનો પાઠ નંબર પાંચમો છે ધરતી કી શાન એમનું સંપૂર્ણ એટલે સંપૂર્ણ સ્વાધ્યાય સોલ્યુશન આપણે આ વિડીયો લેક્ચરની અંદર જોવાના છીએ અને એમની પીડીએફની લિંક તમને નીચે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સમાં મળી જશે તો ચાલો મિત્રો શરૂઆત કરીએ અભ્યાસના પ્રશ્ન નંબર એકથી કાવ્યો કો ડી મોબાઈલ જે સાધનો કે માધ્યમ માધ્યમસે સુના વ્યક્તિગત ઓર સામૂહિક ગાન કરવાઈએ आ टीचर ने प्रश्न नंबर बीजो निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए आप क्या क्या कर सकते हैं तो मैं नदी में तैर सकता हूँ मैं कुएं से पानी निकाल सकता हूँ मैं साइकिल चला सकता हूँ मैं पतंग उड़ा सकता हूँ मैं क्रिकेट के क्रिकेट में अच्छी बल्लेबाजी और गेंदबाजी कर सकता हूँ इस तरह मैं बहुत से काम कर सकता हूँ और मैं मेरा होमवर्क भी कर सकता हूँ प्रश्न विविध क्षेत्र में मनुष्य ने क्या क्या प्रगति की है तो रासायनिक खाद और ट्रैक्टर बनाकर मनुष्य ने कृषि क्षेत्र में अनाज का उत्पादन बढ़ाया है विद्युत शक्ति से चलने वाली मशीनों द्वारा उसने औद्योगिक क्षेत्र में कपड़ा प्लास्टिक रबर आदि के तरह तरह के उत्पादन किए हैं भवन निर्माण के क्षेत्र में उसने अनोखी सफलता प्राप्त की है मोटर बस रेलगाड़ी दुपहिया विमान आदि के निर्माण से यात्रा बहुत सुगम हो गई है टेलीफोन मोबाइल ईमेल आदि के द्वारा संचार व्यवस्था में क्रांतिकारी बदलाव आया है कंप्यूटर के आविष्कार ने हर एक क्षेत्र में अपनी उपयोगिता साबित कर दी है चिकित्सा क्षेत्र में तरह तरह की दवाईये और इलाज के नए साधन खोजे गए हैं इस तरह विविध क्षेत्र में मनुष्य ने अद्भुत प्रगति की है त्रीजु अन्य जीवों के अन्य जीवों से मनुष्य महान कैसे है तो मनुष्य के पास अन्य जीवों की अपेक्षा सोचने समझने की विशेष बुद्धि है इसी बुद्धि के द्वारा उसने अनोखे आविष्कार किए हैं मनुष्य को वाणी का वरदान मिला है उसके पास भाषा की शक्ति है उसके बल पर उसने सभ्यता और संस्कृति का विकास किया है इस प्रकार मनुष्य अन्य जीवों की अपेक्षा महान है चौथु में उल्लिखित तो प्रकृति के तत्व तत्व में जो बताए और उसके समानार्थी शब्द तो प्रकृति ना आ तो निम्नलिखित से से थोड़ी भूल लेखन तो में तो काव्य में धरती तो भूमि पृथ्वी पर्वत तो पहाड़ नदी तो सरिता माटी तो मिट्टी अंबर तो आकाश अग्नि तो आग और पवन तो हवा त्यार पछी प्रश्न नंबर त्रण छे निम्नलिखित शब्दों का शुद्ध उच्चारण कीजिए और शब्द कोश में से उसका अर्थ ढूंढकर बताइए हुष्ट पुष्ट तो तगड़ा हट्टा कट्टा संवाद तो बातचीत शीघ्र तो जल्दी जोहर तो पराक्रम युद्ध में शत्रु की विजय निश्चित हो जाने पर राजपूत स्त्रियों का अग्नि कुंड में जल मर जाना पांचवू अजनबी तो अपरिचित छठू वेदांत तो ब्रह्म विद्या सातमू मु, मुकद्दर तो भाग्य आठमू सागिर तो शिष्य नवम वृति तो मनोदशा मन का झुकाव दसवु स्पष्ट तो, तो साफ साफ प्रश्न नंबर चार निम्नलिखित काव्य पंक्तियों का भावार्थ बताइए तो पहलू पृथ्वी के लाल तेरा हिम गिरी भाल तेरी मुट्ठी भ्रगुटी में तांडव का ताल है तो है पृथ्वी के पुत्र तेरे पास हिमालय जैसे ऊंचे दर्जे का दिमाग है तू अगर क्रोध में अपनी ब्रोह तिरछी कर दे तो उसका वही असर होगा जो सिंह के तांडव की ताल में होता है बीजू से गुरु शाह मतिमान पवन सा गतिमान तेरी नभ में नभ से भी ऊंची उड़ान है है मनुष्य तुझ में महान देव गुरु जैसे बुद्धिमता है और तू पवन की तरह गतिशील है तू आकाश से भी ऊंचे पहुंचने की शक्ति रखता है त्यार मित्रों स्वाध्याय है प्रश्न पहलो निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए जिमा पहलू मनुष्य क्या क्या कर सकता है तो मनुष्य पहाड़ों को तोड़ सकता है वह नदियों के बहाव को मोड़ सकता है वह मिट्टी से अमृत निकाल सकता है वह जमीन और आकाश को एक तर, एक कर सकता है इस प्रकार मनुष्य असंभव लगने वाले काम भी कर सकता है बीजू मनुष्य युग का आह्वान कैसे कर सकता है तो मनुष्य की वाणी में बड़ी शक्ति है वाणी के बल पर वह लोगों को प्रभावित कर सकता है वह लोगों के विचार बदल सकता है इस प्रकार अपनी वाणी के प्रभाव से मनुष्य युग का आवाहन कर सकता है त्रिजु मनुष्य यदि हिम्मत से काम ले तो क्या होगा मनुष्य यदि हिम्मत से काम ले तो धरती पर पापों को बढ़ने से रोक जा रोका जा सकता है दुनिया में बढ़ने वाली पशुता कम हो सकती है इस प्रकार मनुष्य यदि हिम्मत करे तो दुनिया को बदल बदला जा सकता है प्रश्न बीजो से उचित जोड़ मिलाइए जैम मनुष्य की आत्मा में स्वयं भगवान है एले कि तीजू मनुष्य के नयन में तो यहाँ मैं भूचाल है एट चौथू मनुष्य की भ्रुगुटी में तो तांडव का ताल है एट छठू मनुष्य की वाणी में युग का आवाहन है तो पहलू मनुष्य की छाती में तो स्वयं महाकाल है एट बीजू प्रश्न त्रन निम्नलिखित प्रश्नों के सही विकल्प में से विकल्प चुनकर सामने सही का चिन्ह कीजिए जेमा पहलू मनुष्य चाहे तो काल को थाम ले बीजू मनुष्य चाहे तो धरती को अंबर से जोड़ दे मनुष्य जो चाहे तो माटी से अमृत निचोड़ दे प्रश्न चार नीचे दिए गए शब्दों के विरुद्धार्थी शब्द देकर वाक्य में प्रयोग कीजिए जैसे की, जे, की धरती तो आकाश पक्षी आकाश में उड़ रहे हैं अमृत तो थसे, थसे। संकर जी ने पी लिया था वरदान तो थसे अभिशाप दहेज प्रथा एक सामाजिक अभिशाप है ऊंचा तो थसे नीचा वाक्य शर्म से उसका सिर नीचा हो गया पाप तो थसे पुण्य विद्या का दान बहुत बड़ा पुण्य है जीवन तो थसे मृत्यु वीर पुरुष मृत्यु से नहीं डरते प्रश्न नंबर पांच नीचे दिए गए शब्दों को शब्दकोश के क्रम में रखकर उनका अर्थ शब्दकोश में से जानिए और लिखिए। तो जुआ यहाँ से तूफान वरदान नयन शीस क्षति आईना और झंकार शब्द शब्दकोश के क्रम के आ, क्रम में लिखे और उसका अर्थ तो आईना तो थे दर्पण क्षति तो हानि ધ્વનિ ઉત્પાદ નયન તો કૃપા તો મસ્તક યા માથા તો મિત્રો આ હતું સંપૂર્ણ એટલે સંપૂર્ણ આપણા પાઠ નંબર પાંચ સોલ્યુશન ફરી મળીશું નેક્સ્ટ વિડીયો લેક્ચરમાં ત્યાં સુધી આવજો જય હિન્દ જય ભારત